बाबू जी आपको क्या प्रॉब्लम क्या मेरे को लीवर में प्रॉब्लम थी, भूख नहीं लगती थी बिल्कुल। और छींक आती थी। और मैंने इनकी दवाई पी बड़ोनी जी की, तो मुझे अब भूख लगती है, लीवर ठीक है। और छींक आती थी, सुबह ही। और उसकी सुबह उठती छींक आती थी, नज़ला बहुत था। तो इससे पहले आपने कोई एलोपैथिक ट्रीटमेंट लिया था क्या? एलोपैथिक तो नहीं लिया था, अंग्रेजी ही दवाई चलती थी। अच्छा। होम्योपैथिक भी खाई। अंग्रेजी अंग्रेजी दवाई। हाँ होम्योपैथिक भी खाई, तो सब कोई वो नहीं मिला, 3 साल खाई भी। अच्छा। डेली गोली लेनी पड़ती थी। हाँ, तो जब से बड़ों की दवाई खाई तो छींके नहीं आती और एनर्जी शरीर में हल्का महसूस होता है शरीर में। पहले शरीर को खींचना पड़ता था जबरदस्ती ना, पैरों में जैसे जबरदस्ती खींच रहे हो कि चलना ही है, अब हल्का महसूस होता है। और मेरे को गोवा गई, मेरे को 7 दिन बुखार वहाँ नहीं उतरा। बड़ोनी जी की एक कुड़िया ने मेरा बुखार उतार दिया। हाँ 3 कुड़िया ली वो। चमत्कारी था। वो चमत्कारी था मेरे लिए, तो मेरे को लगातार नहीं बचूंगा, मेरी कितनी कंडीशन बहुत खराब बुखार हो हो गई, गया। बहुत वीकनेस आ गई। हम गोवा गए थे, ये एक्चुअल घटना है। फिर मैंने वीकनेस की बोतल पी, 1 बोतल वीकनेस की पी, तब मेरे को एनर्जी आई। और लेडीज को यूरिन में इन्फेक्शन की परेशानी रहती है, वो इनकी दवाई पी लो तो उस इन्फेक्शन लेडीज का वो खत्म हो जाता है। हमें तो बहुत आराम हुआ है इनकी दवाई से, हम अभी भी लेते हैं, तो अभी भी ले रहे पे अभी। पर यह दवाई इनकी थोड़ा कड़वी है, वो लेनी पड़ती है बिल्कुल जैसे बताते हैं बड़ोनी महंगी जी। कॉस्टली है।